आज हम रास्ता भूल गए हैं। आज हमारी बस भी छूट गई है तो हम ना पैदल जा रहे हैं। देख रहे हैं आप, ये रोड है, ये हम पैदल जा रहे हैं। मेरे साथ 2 नमूने हो रहे हैं, ठीक है। कभी कभार ना आपको लाइफ में पैदल का मजा लेना चाहिए, पता है, बहुत मजा आता है। देखो शिमला जैसा मौसम, ठंडा ठंडा, उसके साइड में आप ऐसे जाओ, रोड की साइड में इधर पहाड़ का व्यू, ठीक है, ऐसे मजा लो। इधर गाड़ी, इधर फिर हम, ठीक है, पूरा मजा आता है। तो गाइस अभी के लिए मैं इतना ही अपडेट दूंगा, बाकी का अपडेट मैं बाद में दूंगा। बाद में मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।